देखा गोरखपुर बाईपास पे दो गाड़ियाँ थी बिलोरो, रुकवाए रहे ना। रात में हम रोके ना, जाने की ड्राइवर हरामी है ना, रुकी है नहीं। आगे पीछे हम साइड ही नहीं दिए। फिर साले कीले फेंकी नहीं है गाड़ी के सामने। तो आगे अगले टायर से तो हम बचाए ले गए, पिछले टायर में फंस गए मैं लिफ्ट वाले में। समझ गए हो? देखो ऐसे गाड़ी लूटी जाती है। देखो ये सब कील है, सब कील, यही देखो है। रात को 2 बजे की बात है, रात के 2 बजे।